मान सम्मान सब गया रे, जल्दी मुझे बचा। क्या हो गया बुआ जी? नेहा को उसके होने वाले ससुर जी आज देखने आएंगे। आज तो मार्केट बंद रहेगा, इसीलिए कल 10 मिठाई और मीठा दही लेके आए थे और फ्रिज में रख दिए थे। लेकिन दोनों भाई बहनों ने क्या किया पता है? समधी जी तो 10 मिनट में आने ही वाले हैं, तो मैंने सोचा फ्रिज से मीठा और दही निकाल के रखती हूँ, थोड़ा गर्म होगा। ओ माँ, फ्रिज खोल के देखी, ना ही है दही और ना ही है मिठाई। 10 का 10 मिठाई गायब है और दही भी पड़ा है, तो 1 कप जैसा चाशनी और दही का हांडी। तेरे चाचा तो ऐसा काम नहीं करेगा। फिर घर में कौन बचा बोल? नेहा और नीरज। हाँ, लेकिन दोनों में से किसने शिकार नहीं किया? नेहा बोल रही है कि नीरज ने खाया, नीरज बोल रही है कि नेहा ने खाई। दोनों तो सुबह से झगड़ ही रहे हैं, लेकिन किसने खाई इससे ज़्यादा मेरा जो टेंशन है वो है मीठा के बदले समधी जी को अभी मैं क्या खिलाऊंगी। सुन ना, मेरे पास थोड़ा सा दूध का खीर बचा है, क्या तू उससे कुछ बना के देगी 10 मिनट में? लेकिन जो भी बना ना दिखने में थोड़ा अच्छा होना चाहिए, नया मेहमान, थोड़ा मीठा तो खिलाना ही पड़ेगा। चाची की बात सुन के ये वाला ब्रेड का मीठा बना के दे के आई।